एना एल एरिस्टो कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। इसकी कंपोजिशन मोंटेल्यूकास्ट सोडियम एंड लिवोसिट्रोजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड होती है, जो सर्दी, खांसी, एलर्जी या आँख से पानी बहना या शरीर में किसी भी प्रकार के चकत्ते, ये सभी चीज़ों में यह सबसे उपयोगी और काफ़ी मददगार साबित होती है। इस सिरप में मोंटेल्यूकास्ट 4 mg और लिवोसिट्रोजिन 2.5 mg होती है। यह 1 वर्ष से ऊपर के बच्चों में उपयोगी है और इसकी डोज की बात करें तो 3 से 5 ml 2 से 3 टाइम दिया जाता है और इस प्रकार ये काफ़ी हेल्पफुल होगी।